जी, आज मैं आपको बताऊँगा आजकल जो सर्दियों में अमूमन लोगों को खुश्क खाँसी वग़ैरह या रेशे वाली खाँसी वग़ैरह हो जाती है, उसके मुतल्लिक़ हर्बल नुस्ख़ा, हर्बल मेडिसिन मैं आपको बताऊँगा, जिनमें ऐसी अद्वियात वग़ैरह का कॉम्बिनेशन होता है ये। मैं आपको ये करछी वालों की एक लवकेस पिस्ता है, ये देखें, और इसके अलावा एक हमदर्द वालों की लवकेस पिस्ता आती है। इसके अलावा हमदर्द वालों का जो शानदार जो पुड़े के नाम से मशहूर होता है, पुड़े वाला जोशांदा हम जिसे बोलते हैं, पुड़े वाला जोशांदा, ठीक है। इसमें मुख्तलिफ चीज़ें होती हैं जिसका ये कॉम्बिनेशन होता है। अच्छा, बनफशा वगैरह इस तरह की चीज़ें। अच्छा, इसका जो फ़ायदा ये है लवकेस पिस्ता का कि अगर कोई मरीज़ है और उसको खुश्क खांसी का मसला बड़े अरसे से चल रहा है और उसको आराम नहीं आ रहा, बच्चे हैं, बूढ़े हैं, जवान हैं, नौजवान हैं, कोई किसी भी एज मतलब के ग्रुप के लोग हैं जिनको खांसी का मसला बड़ी देर से है और वो हल नहीं हो रहा, अंग्रेजी दवाइयाँ या दूसरी अद्वियात या घरेलू टोटके जिन्होंने करके देख लिए हैं उनके लिए ये एक बड़ी बेहतरीन मेडिसिन है। अच्छा, लवकेस पिस्ता जो है ये हम दर्द वालों की ले लें या आप करछी वालों की ले लें। खुशक खांसी है, रात सारी खांसी खुशक, यहाँ पे खरखरी सी खारिश सी महसूस होती है, पसलियों में दर्द होता है, नज़ला ज़ुकाम, इवन ये यहाँ तक काम करता है। इसका मैं आपको तरीका बताऊंगा सारे का कि किस तरह ये इस्तेमाल करना है। मेरा नाम सैयद आले हसन है और मैं एक सर्टिफाइड हकीम हूँ। मैं फलाही और मालूमाती वीडियोस देसी अद्वियात के मतलब बनाता रहता हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। मैं आपको इसके मतलब मेडिसिन के मतलब बताता हूँ। अगर आपके घर में भी किसी बच्चे को, बड़े को या किसी बुजुर्ग को खांसी या नज़ले का मसला है तो आप ये लौक ले सकते हैं। मीठा सा होता है, बड़ा टेस्टी होता है, इसका जायका बड़ा अच्छा है। लौक के सपिस्ता हमदर्द का ले लें, करछी का ले लें, अजमल का ले लें। 3-4 कंपनीज जो मेन वेल नोन हैं उनका आप ले सकते हैं। अच्छा, इसका इस्तेमाल आपने इस तरह से करना है, 1 चम्मच सुबह शाम इसको चम्मच के साथ खा लें। बच्चा है छोटा चम्मच दे दें, बड़ा है तो बड़ा चम्मच दे दें, इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है। शुगर का पेशेंट है तो वो ज़रा छोटा चम्मच ही इस्तेमाल करें इसका, क्योंकि ये मीठी होती हैं चीज़ें, तो इसलिए इनसे फिर शुगर का लेवल, ग्लूकोज लेवल जो है वो हाई होने के चांसेस होते हैं। अच्छा, इसके अलावा ये देखें, नज़ला ज़ुकाम खांसी में मुफीद है, खांसी की शिद्दत को कम करता है और बलगम को खारिज करता है, ठीक है। ये जब खांसी खुश्क होती है, खुश्क खांसी आती है मतलब के साथ कफ वगैरह नहीं आ रही होती, बलगम नहीं निकल रहा होता, तब खांसी कर करके पसलियों में, पेट में खिंचाव बढ़ जाता है। ये उस खांसी के लिए बड़ी मुफीद हैं दोनों। ये साथ जो जोशांदा है हमदर्द वालों का, पुड़े वाला जोशांदा ले लें। मैं तो वैसे यही रेकमेंड करूँगा आपको, ये इस्तेमाल करें। खांसी की कंडीशन में आप ये इसको पकाएं, 1 या 2 गिलास पानी में इसको आप पका लें। जब अच्छी तरह से बॉयल हो जाए ये, इसको आपने 2 मरतबा इस्तेमाल कर लेना है। सुबह और शाम 1-1 कप इसका इस्तेमाल करें आप, और साथ ये लौंग ले लें, करछी वालों का ले लें। इसका एक छोटा चम्मच जो है आपने, उसमें आपने इसको 1 कप जो है अरके गौज़बान ले लेना है, उसमें 1 चम्मच आपने इसको मिक्स करके एक दफ़ा इसको उबाल लेना है। उबालने के बाद उसको हल्का नीम गर्म जब हो जाए तो रख लें ठंडा होने के लिए। थोड़ी देर के बाद आप उसको आस्ता आस्ता पिएँ, इंशाल्लाह ताला खुशक खांसी आपकी जड़ से जो है ना वो ख़त्म हो जाएगी। ये इसके बड़े बेनिफिट्स हैं। ये हमारे जितना भी निज़ाम तनफ़ुस है, रेस्पिरेटरी सिस्टम है हमारा, उसमें ये हमारी फेफड़ों में खून की रवानी को जो है वो बेहतर करता है। सोजिश आ जाती है आजकल ये स्मोक वगैरह की वजह से, या जिन लोगों को दूसरा खांसी का वैसे मसला है, उसकी वजह से एलर्जी हो जाती है जब हमारे फेफड़ों में, रेस्पिरेटरी सिस्टम में, तो उसमें ये उस सोजिश को ख़त्म करके खून की रवानी को बेहतर करता है, जिसकी वजह से खांसी वगैरह, कफ वगैरह का मसला नहीं आता। आप ये ज़रूर इस्तेमाल करें, बड़ी अच्छी एक और बड़ा मुफीद, ये कह लें कि फेफड़ों के लिए एक टॉनिक के तौर पे भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। ये इतनी अच्छी मेडिसिन है और इसकी प्राइस भी बड़ी मुनासिब सी है। 170 रुपये इसकी प्राइस है हमदर्द वाले की, और जो करछी वाला है उसकी भी सेम ही प्राइस है, उसकी भी 170 ही प्राइस है, 170 रुपये उसकी प्राइस है। आप इन दोनों में से कोई भी ले सकते हैं।
बाकी अगर आपका इसके मुतल्लक कोई भी क्वेश्चन हो इसके रिगार्डिंग आप मुझसे पूछ सकते हैं, मुझे कमेंट करें आप, मैं आपको ज़रूर जवाब दूंगा। आपने मेरी वीडियो देखी है, यहाँ तक आए हैं तो काइंडली मेरे चैनल को जो है वो सब्सक्राइब ज़रूर करें, वीडियो को लाइक ज़रूर करें और अपने प्यारों के साथ इसको शेयर करें जिनकी आप केयर करते हैं। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। अल्लाह आपका हामी नासिर हो। अस्सलामु अलैकुम।